हेलो माय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग। आई होप आप सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, सब तंदुरुस्त होंगे। और इस वीडियो में जेसीबी और टिप्पर का कंपटीशन होने वाला है। और जेसीबी कैसे लोडिंग करते हैं टिप्पर में, आइए आप हम सब देखते हैं। दोस्तों, अगर आप नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो आइए फटाफट वीडियो को देखते हैं, चलिए शुरू करते हैं।